तो इसको थोड़ा सा आके इसके पास आके प्रेस करेंगे प्रेस करते इसका टायरन बजने लगेगा टायरन बजते इसलिए कैमरा सिटी कैमरा जो है कनेक्ट है वो सीधा इस पर फोकस करेगा जो यहाँ खड़ा रहेगा उसको दिखाएगा ये हमारा जो कंट्रोल रूम है उसमें कैमरा एकदम जूम हो जाएगा कैमरे में संकेत आने लगेगा तो वहाँ का पैनिक बटन दबा है और वहाँ किसी को कोई ना कोई सहायता करेगा नमस्कार मी चेतन किर्दत आणि तुम्ही पाहताय महाटॉप सध्या मध्य रेल्वे असेल पश्चिम रेल्वे असेल अशा स्थानकांवर जे आहे हे महिलांचे अत्याचार जे आहेत ते मोठ्या प्रमाणात वाढत आहेत याला कुठेतरी आळा घालण्यासाठी आता मध्य रेल्वेकडून देखील पावलं जी आहेत ही उचलण्यात आलेली आहेत मध्य रेल्वेने भायकाळ स्थानकावर पॅनिक बटन जे आहेत ते लावलेले आहेत तुम्ही या ठिकाणी पाहू शकता की हे पॅनिक बटन आहे ज्या वेळेला महिलावर कुठला अत्याचार होत असेल किंवा महिला कुठल्या संकटात असेल त्यावेळेला जर थे हे पॅनिक बटन जर दाबलं महिलेने तर याचा जो सायरन आहे तो वाजवला जाणार आहे आणि याच सायरनचा थेट कॅमेऱ्याच्या माध्यमातून जे आहे ते आरपीएफ ला याची सूचना जी आहे ती होणार आहे आपल्यासोबत भायका आरपीएफ चे इन्स्पेक्टर आहेत उपेंद्र डागर साहेब त्यांच्याशी आपण बातचीत करणार आहोत नेमकं हे बटन जे लावण्यात आलेले आहेत ते किती प्रमाणात लावण्यात आलेले आहेत आणि लावल्यापासून याचा किती वेळा वापर झालेला आहे ते देखील आपण पाहणार आहोत आप पैनिक बटन की ये जो संकल्पना मध्य रेलवे की तरफ से जो लगाई गई है कितने बटन जो है आपके यहाँ लगाए गए कला स्टेशन तो छह बटन लगा छह बटन लगाया और मेन मोटो क्या है ये बटन का वर्क कैसे करता है आप ये वर्क करता है यदि किसी यात्री को कोई भी सहायता की खास करके हमारे यहाँ महिला कोच है लास्ट में तो महिला कोच के लिए महिलाओं के लिए लगाया गया है अगर उन्हें किसी प्रकार का कोई डर लग रहा है या कोई सहायता चाहिए तो इसको थोड़ा सा आके इसके पास आके प्रेस करेंगे प्रेस करते इसका साइरन बजने लगेगा साइरन बजते इससे कैमरा पी कैमरा जो है कनेक्ट है वो सीधा इस पर फोकस करेगा जो यहाँ खड़ा रहेगा उसको दिखाएगा ये हमारा जो कंट्रोल रूम है उसमें कैमरा एकदम जूम हो जाएगा कैमरे में संकेत आने लगेगा कि वहाँ का पैनिक बटन दबा है और वहाँ किसी को कोई ना कोई सहायता चाहिए तो अपना जो स्टाफ रहेगा वैसे स्पेशा स्ट्रेनिंग बटन की आवाज़ इतनी है जो प्लेटफॉर्म पे स्टाफ रहेगा वही अलग हो जाएगा वो तुरंत आकर उसको सहायता दे सकता है सर अभी जैसे आपने बताया कि ये बटन जो लगा है तो इसके लिए कुछ अलग टीम आपने लगाया था तो कि महिलाओं के सुरक्षा के लिए कुछ अलग टीम रहेगी इसमें जो हमारे द्वारा एक सीट कंट्रोल रूम बनाया गया तो है तो यहाँ अभी नए कैमरे लगे हैं सी कंट्रोल रूम में एक स्पेशल स्टाफ बैठा रहेगा वो अपना यही देखता रहेगा कि कहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं अगर कोई ये बटन दबता है तो उसके लिए वो अलग रहेगा तो अभी ये आपने बटन दबाया हुआ है तो ये बंद कैसे होगा आपके यहाँ भी कंट्रोल में कुछ इसका ऑप्शन है नहीं, नहीं नहीं नहीं, नहीं वहाँ कंट्रोल में इसका ऑप्शन है ये यहाँ से ही बंद होगा यानी कि हमारा स्टाफ यहाँ आएगा जब ये बंद होगा इसको थोड़ा सा घुमा देंगे तो बंद हो जाएगा वहाँ से बंद नहीं कर सकते अभी ये जब से बटन लगाया हुआ है तो किसी ने यूज़ किया है कोई महिला ने नहीं नहीं अभी ये थोड़ा अभी उनका काम जो है पूरा नहीं हुआ है इसलिए कैमरा भी इसमें कनेक्ट नहीं है कभी कभी काम कर रहा है कभी नहीं है तो पूरा वो होता ही है। पहले महिलाओं को जागरूक किया जाएगा इसके बारे में ये बटन लगा किस काम के तो ये काम कब तक पूरा हो जाएगा अभी तो कंपनी बता सकती है पर जल्द से जल्द होने वाला है तो जैसे आपने बताया कि ये कनेक्ट होने के बाद जन जागृति की जाएगी महिलाओं को इसके बारे में बताया जाएगा तो कैसे कोई ये किया जाएगा क्या आर पी एफ की तरफ से या फिर मध्य रेलवे की तरफ हाँ मध्य रेल की तरफ, तरफ से भी कराया जाएगा आर पी एफ की तरफ से खासकर अपने स्टेशनों पे जैसे हमारे यहाँ यहाँ के हम बताएंगे महिलाओं का ये जो पैनिक बटन किस उद्देश्य से लगाया गया उनको जागरूक किया जाएगा कि आपके लिए लगाया गया है आपको ये खासकर महिलाओं के लिए लेकिन इसका कोई भी इस्तेमाल कर सकता है या अगर कोई पुलिस यात्री है उसको किसी प्रकार हो रहा है तो वो भी कर सकता है ऐसा नहीं है कि महिलाएं कर सकती है तो ये हाँ ये सबसे बड़ी बात है इसके दबते ही जो है सब अलर्ट हो जाएंगे और कैमरा इस पर फोकस करने लगेगा कि यहाँ क्या हो रहा है थैंक यू सर आपने जानकारी जो है वो दी है सर अपन पेल तो हे पैनिक बटन जो है महिला सुरक्षे सा है ज्यादा अनुचित घटना महिला हो कोणत्याही प्रकारचे परिणाम या ठिकाणी होतील त्यावेळेला हे बटनाचा वापर जो आहे तो करण्यात येईल ज्या पद्धतीने सरांनी सांगितलेलं आहे महिलाच नव्हे तर इतर देखील जे प्रवासी आहेत ते देखील आप, आपत्तीच्या वेळेला ह्या बटनाचा वापर जो आहे तो करण्यात येणार आहे त्यांच्या वतीने मात्र याचं काम जे आहे ते अद्याप पूर्ण झालेलं नाहीये जसं हे काम पूर्ण होईल त्यानंतर मध्य रेल्वे असेल किंवा आरपीएफ असेल यांच्या वतीनं एक जनजागृती कार्यक्रम जो आहे तो राबवण्यात येणार आहे महिलांना खास करून या पॅनिक बटना बद्दल आ, जी माहिती जी आहे ही आर पी एफ च्या वतीनं देखील आणि त्यासोबत आपण जर पाहिलं तर मुंबईच्या एकशे सत्तेचाळीस स्थानकांवर मध्य रेल्वेच्या माध्यमातून हे असे उपक्रम जे आहे पॅनिक बटनचा ते राबवण्यात येणार आहे आणि प्रत्येक स्टेशनवर स्टार्ट पॉइंटला एक बटन आणि एंड पॉइंटला एक बटन असं प्रत्येक रेल्वे स्टेशनवर दोन बटना जी आहेत ती प्रत्येक प्लॅटफॉर्म वर लावण्यात येणार आहेत दरम्यान या संदर्भातील जे लेटेस्ट अपडेट आहेत त्या वेळोवेळी आम्ही तुमच्यापर्यंत पोहोचवत राहू त्यासाठी आमच्या युट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा आणि फेसबुक पेजला लाईक आणि फॉलो करा धन्यवाद